पतरघट ओपी क्षेत्र में आए दिन जमीनी विवाद में मारपीट, खून खराबी, हत्या जैसी घटना थपने का नाम नहीं ले रहा है। आपसी बंटवारा से सीमा कायम करने के क्रम में बकझक हुए थे आपस में, जिसको ग्रामीण के द्वारा शांत कर दिया गया था, लेकिन कुछ उपद्रव के चलते यह विवाद बढ़ गया। इस मामले में शर्मा और राम के परिजनों के द्वारा बयानबाजी में परहेज नजर आ रहे हैं। किसी के द्वारा मीडिया को संतोषजनक बात नहीं बताया जा रहा है। ताजा मामला पामा वार्ड नंबर 7 खेदन बाबा स्थान के समीप जमीन विवाद में शर्मा परिवार और राम परिवार के बीच जमकर झड़प हुआ था, जिसमें राम परिवार के 8 लोग बुरी तरह से जख्मी हुए थे। वहीं शर्मा परिवार के 4 लोग गंभीर रूप से घायल हुए थे, जहां पर डॉक्टर बीके प्रसाद ने उपचार करते हुए सभी को बेहतर उपचार के लिए सहरसा सदर रेफर कर दिया था। वहीं बिंदेश्वरी राम का पीएमसीएच में इलाज के दौरान गुरुवार को मौत हो गई। सबको पोस्टमार्टम कराने के बाद परिजन को सौंप दिया गया है। सबका घर पहुंचते ही परिवार के बीच मातम सा छा गया। वहीं केवल किशोर राम, नवल राम, सौरभ राम का हालत गंभीर बताया जा रहा है। घायल राम परिवार के द्वारा बताया गया कि आपसी बंटवारा अमीर के द्वारा किया जा रहा था। उसी समय शर्मा परिवार की तरफ से गाली गलौज करने लगा और लाठी डंडा चलाने लगा, जिसमें राम परिवार के 8 लोग जख्मी हो गए थे, जिसमें से 4 लोग बुरी तरह से जख्मी हुए थे। इस संबंध में मृतक के परिजनों ने बताया कि लिखित आवेदन पतरघट पुलिस को दिया गया था। ओपी अध्यक्ष ज्ञानानंद अमृत ने बताया कि आवेदन के आलोक में कार्रवाई किया गया। वहीं मृतक विद्येश्वरी राम के शव को पतरघट पुलिस के समक्ष संस्कार किया गया। हालांकि पतरघट पुलिस को दोनों तरफ से लिखित आवेदन दिया गया है और पतरघट पुलिस के द्वारा दोनों पक्षों के ऊपर आवेदन के आलोक में कार्रवाई भी की गई है। देखिए रंजन कुमार की इस खास रिपोर्ट को। की भेलै अहाँके साथ? हमरा साथ भेलै जमीन जगह के मामला भेलै। अमीन एलै, ओकरे साथ बकवास करे रहे, देखै रहे, बस ओने से सब एलै, सब परिवार के मारपीट करलकै, कपार आर भांगि देलकै, महिलो के 5-6 आदमी मारलकै भीड़ के। अच्छा, ई किया जमीन के झगड़ा भेलै? जमीन के झगड़ा इएह भेलै से ओ कहै कि से नहि एतऽ से छै, आ ई सब कहै नहि एतना करी छै, ओ कहै ओतना छै, ई कहै ओतना छै, एकरे बकवास भेलै। एहि पर खूब केकरा साथ मारपीट भेल? मारपीट भेलै शर्मा, दिनेश शर्मा के साथ। अच्छा, अहाँके जे अभी कए गो घायल यऽ? अभी हमरा 4 गो 5 गो घायल छै। कतऽ इलाज चलि रहल यऽ? इलाज यहाँ पतरघट लागलै, पतरघट से सहरसा रिफायर कर देलकै, वहाँ सहरसा में छै, सहरसो से रिफायर कर देलकै दरभंगा। की नाम अपने के भेलै? हमर नाम पार्वती देवी भेलै। घर? घर पामा। वार्ड नंबर? वार्ड नंबर 7। दौरान क्या हुआ था जो मारपीट हुई? मारपीट के दौरान यही हुआ था, हम दोनों आपसी में बंटवारा कर रहे थे। कौन किसके किसमें? बिंदेश्वरी राम, शत्रुघ्न राम में। अच्छा। दोनों तरफ से फिर हल्ला हुआ, उसके बाद दोनों तरफ से फिर अपने आपसी में बैठ के बोला कि अमीन सब सरपंच को बुलाइए, सबको आवेदन दीजिए, उसके बाद तब हम आएंगे, तब बंटवारा होगा। अच्छा। तब तक में शांत हुआ। फिर ऐसा क्या हो गया जो मारपीट में तब्दील हो गई? अब ये तो आगे की बात है, हम तभी हम अमीन, उसके बाद सरपंच का सचिव बोला कि चलिए हमरे उधर, उसके बाद हुआ मारपीट। कैसे? जब मारपीट हुआ था आप नहीं थे यहाँ पर? नहीं। नहीं बोला। पटना, पटना गेलै, पटना में वहाँ केकरा पटना लए गेलै? बाबा के, श्री राम के। अच्छा, की भेलै पटना में? पटना में की कहै छै से डेथ कए गेलै, सूजन लागल रहे। तऽ की कहै छै, डेड बॉडी आयल यऽ? हाँ। डेड बॉडी एलै यऽ की? अभी तक पुलिस के सूचना देलियै रहे अहाँ सबके साथ जे झगड़ा भेलै तऽ? हाँ। पुलिस आयल रहे? हाँ, आयल रहे। की आब की कहै चाहै छी अहाँ? की कहै लए चाहै छियै, आब आगाँ आओर मामला हेतै। आगाँ आखिर पुलिस से की? 70 वर्षों से विश्वसनीय प्रतिष्ठान बंशीधर इलेक्ट्रिकल्स। एक बार सेवा का मौका अवश्य दे। Banshidhar electricals, law college road, Subhash Chowk, Indian bank के पीछे।